है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना। देखो ये मछली हम लेके आए हैं जो हमारा मम्मी धो रहा है अभी। वीडियो अच्छा लगे तो कौन कौन भैया खाया है, कौन कौन नहीं खाया है वो कमेंट में बताए, ठीक है। और अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और कमेंट कीजिए, ठीक है। बहुत अच्छा लगता है खाने में। बस आप लोग से यही निवेदन है, हर वीडियो की तरह इस वीडियो पर भी प्यार दुलार बनाए रखिए। अगले वीडियो में मिलते हैं। देखो हम दिखा रहे हैं आपको, प्लॉट को भी दिखा रहे हैं, इधर से भी दिखा रहे हैं। देखो कितना मस्त है।